नमस्कार। मैं आपके लिए आज ऐसा एक ज़रिया लाया हूं जिसको देख कर के आप ये सोचेंगे कि आप भी एक महीने में कम से कम 1 से 2 लाख रुपए कमा सकते हैं। लेकिन ये बड़ा मुश्किल तो नहीं है। अगर आपके पास स्मार्टफोन है और भी DSLR कैमरा है या और कुछ है तो आप इसको ज़रिए इनकम कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है रेलवे की तरफ से निकला हुआ एक ऐसा पुरस्कार जिसको आप जीत सकते हैं। उसमें भी कई तरीके के पुरस्कार हैं, लेकिन पहले मैं आपसे बता देता हूं कि रेलवे किस तरीके से पुरस्कार दे रहा है। रेलवे कुछ इस तरीके से दे रहा है कि अगर आप के पास कैमरा है, अच्छी क्वालिटी का कैमरा है, तो आप जो है कि एक बढ़िया सा फ़ोटो रेलवे का आप क्लिक करके माईगॉव वेबसाइट पे या फिर इनके जो लिंक दिए हुए हैं उस पर आप डालिए, और अगर आपका फ़ोटो सेलेक्ट हो जाता है तो आपको इसमें एक बढ़िया प्राइज़ मिलेगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि ये क्या क्या प्राइस देने वाले हैं। थोड़ा सा इस पर भी देख लेते हैं। ये निकला हुआ है अमर उजाला के पेपर में, विज्ञापन निकला हुआ है। किस तारीख को निकला हुआ है मैं ये भी आपको बता देता हूं। ये निकला हुआ है आपका 20 जनवरी को, शनिवार को। चलिए इसका डिटेल जान लेते हैं, इसमें क्या क्या ऑफ़र दिया हुआ और कैसे कैसे हम इसको विन कर सकते हैं, इसके क्या क्या नियम हो सकते हैं, कंडीशन है। जी हाँ दोस्तों, आप जैसे देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है, जीवन रेखा के प्रति अपना प्यार दिखाइए भारतीय रेल। और ये कैमरे का फ़ोटो भी बड़ा अच्छा छपा हुआ है इसमें लिखा है, फोटोग्राफी प्रतियोगिता, भारतीय रेल को कैमरे से क्लिक कीजिए और पुरस्कार जीतिए। 26 जनवरी से 26 फरवरी 2018। जी हाँ दोस्तों, अभी स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन 26 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। और मैं आपको थोड़ा सा और जूम करके दिखा दे रहा हूँ। उसमें लिखा है कि अपनी प्रविष्टि फोटोग्राफी विथ railways.gmail पे आपको भेजना है, या संबंधित क्षेत्र के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी, जो रेलवे के जनसंपर्क अधिकारी होते हैं, उनके पास मेल करें, और नहीं तो mygov.in पर अपलोड करें। और इसमें देखिए विभिन्न स्तर के पुरस्कार के बारे में भी लिखा हुआ है। और इसमें देखिए क्या क्या दिया है। मंडल स्तर पे जो है 68 मंडल हैं। इसमें प्रथम पुरस्कार है आपका 10,000 रुपये का, द्वितीय 5,000 और तृतीय 3,000 रुपये का। क्षेत्रीय स्तर पे 17 क्षेत्र है, जिसमें प्रथम पुरस्कार है 20,000, दूसरा 15,000 और तीसरा 10,000 रुपये का। भारतीय रेल की तरफ से जो पुरस्कार होगा, यानी कि ऑल इंडिया लेवल पे जो आएगा, उसमें जो होगा वो प्रथम पुरस्कार 1 लाख रुपये, दूसरा 75,000, तीसरा 50,000 रुपये का है दोस्तों। और 25,000 रुपये के 10 सांत्वना पुरस्कार भी दिए जाएंगे। तो आप सोच सकते हैं दोस्तों कि कैमरा तो हर लोगों के पास में रहता है। सभी लोग DSLR तो यूज़ नहीं करते, लेकिन सभी लोगों के पास ऐसे ऐसे कैमरे हैं जिसमें 13 मेगापिक्सल या HD फुल HD के कैमरे हैं। तो हम लोग चाहेंगे कि भाई पार्टिसिपेट करें आप लोग भी, और हम सभी लोग तो कर ही रहे हैं, हम सारे दोस्त लोग मिलकर कर रहे हैं। मैंने सोचा मैं आपको भी साझा करता हूँ, आप भी करिए और अच्छे अच्छे पुरस्कार जीतिए। आइए इसके जो है कुछ तकनीकी आवश्यकताएँ भी जान लेते हैं हम लोग, किस तरीके से फ़ोटोज़ रहने चाहिए इनमें। जो लिखा हुआ है विज्ञापन में वो इस तरीके से है कि फ़ोटो जो है उच्च गुणवत्ता की 300 DPI और 2 मेगापिक्सल के साइज़ में होनी चाहिए। फ़ोटो पर कोई वाटर मार्क या लोगो नहीं होना चाहिए। अन्य नियम व शर्तें में जान लेते हैं। प्रत्येक प्रविष्टि के साथ स्थान, स्टेशन, डिवीज़न, प्रेषक का नाम एवं ईमेल की पूरी जानकारी होना चाहिए। गतिशील लोको यानी चलती हुई ट्रेन, गतिशील लोको, पायदान, चलती रेलगाड़ी से की गई फ़ोटोग्राफी स्वीकार नहीं होगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों इन शर्तों को। प्रविष्टि जमा करने के बाद उसको किसी भी रूप में प्रयोग करने का अधिकार एवं कॉपीराइट भारतीय रेल के पास होगा। प्रविष्टियों की संख्या पर कोई सीमा नहीं है। यहाँ दोस्तों 26 जनवरी से 26 फरवरी तक का समय है, और यहाँ लिखा हुआ है कि प्रविष्टियों की संख्या पर कोई सीमा नहीं, यानी आप दिन में कितने भी फ़ोटोज़ आप खींचिए और शेयर कीजिए, उसको अपलोड कीजिए। और अगर आपका कोई फ़ोटो सेलेक्ट होता है तो निश्चित रूप से आप भी इनाम के हकदार होंगे। चुने गए फ़ोटोग्राफ देश के विभिन्न मेट्रो शहरों में राष्ट्रीय स्तर पर प्रदर्शनी में प्रदर्शित की जाएंगी, और प्रत्येक पुरस्कार प्राप्तकर्ता को प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। निःशुल्क AC का पास मिलेगा, 3rd AC का पास मिलेगा आपको अपने घर से लेकर के पुरस्कार समारोह के स्थान तक पहुंचने का। अन्य नियमों एवं शर्तों के लिए mygov.in पर जाइए। जी हाँ दोस्तों, आप भी देख सकते हैं इसमें, और हम लोग चाहेंगे आप भी पार्टिसिपेट कीजिए इसमें, और अच्छा खासा पार्टिसिपेट किया जाए और इनाम भी जीता जाए। तो क्या ख्याल है दोस्तों? अगर वीडियो अच्छा लगा आपको तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, और इसके नीचे जो है आपका सब्सक्राइब का बटन है उसको भी दबाइए, और वीडियो को अपने फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम शेयर कीजिए, ताकि और भी दोस्तों को पता चले, वो भी पार्टिसिपेट कर पाएँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।